अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, मैं हूं अब्दुल मेरे साथ है हमाद सुमानी। आप देख रहे हैं व्यूज कॉर्नर। आज हम आपके लिए एक और वीडियो का रिएक्शन लेके आए जो कि हमारे एक सब्सक्राइबर हैं शंकर हॉस्पिटल, उन्होंने हमें सजेस्ट की थी, बहुत पहले सजेस्ट की थी। बिल्कुल। ये आज और हम अपने कमेंट्स को गो थ्रू कर रहे थे तो तो हमें ये वो लिंक मिल उनका गई। मिला। बिल्कुल तो हमने सोचा कि इस पर रिएक्ट किया जाए क्योंकि ये बहुत पहले उन्होंने हमें सजेस्ट की थी। बिल्कुल ऐसे ही है। तो और वीडियो पे जाने से पहले हम आज वीडियो का नाम पहले बता देते हैं। हाँ वीडियो का ओखला नाम बता दें। बर्ड सेंचुरी नाम है वीडियो का। इन्होंने सजेस्ट की थी हमें। और वीडियो की तरफ चलने से पहले जिन लोगों ने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया वो लाजमी सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन लाजमी क्लिक कर ले ताकि हमारी लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन उन तक ईजिली पहुंच सके। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। बिल्कुल। बाइकर्स। जू या गार्डन लग रहा है। गार्डन तो नहीं। ये बीच में तालाब भी है, बोट भी है। ओ, मोर। पिकॉक्स। पीकॉक्स। गर्दन देखिए जल्दी। स्पैरोज। स्क्विरल। उनके वजूद से बड़ा तो पूछा लोग। ये हाथ में नहीं आती हुई, हाँ बहुत बहुत तेज है तेज ये। होती है। दरख्त पर बड़े ऐसे चढ़ते हैं जैसे पत्नी बिजली चढ़ रही हो। जॉगिंग कर रहे हैं। हिप हॉप कर रहे हैं। दूसरा भी आ गया, मुकाबला चलेगा। ये आराम से गा, कहीं नहीं जाता। कोई और ना ले जाए। अब आपने हाँ अच्छा जब बहुत कम वीडियोस होती है जितना जूम फोकस करते हैं और ये बैठे रहते हैं। हाँ उन्हें भाग जाते, यूं भागते हैं ये काफी दूर से इन्होंने पकड़ा होगा, इतना करीब से ये नहीं जूम किया हुआ जूम है। किया हुआ। उसकी नजर है बड़ी कैमरे में, देखो। बस खत्म।
टिकट प्राइसेस लिखी हुई हैं जी। हाँ जी, टिकट प्राइसेस हैं। फॉरन इंडियन है 50 या फॉरन है तो 500 है। आप कैमरा के साथ लेके जाना चाहते हैं, मेरे ख्याल में 500 रुपीज़ उसका लेता है। बेस्ट टाइम टू विजिट अक्टूबर टू मार्च। अक्टूबर अभी है। चले जो इंडिया में है वो इसको विजिट करें। वीडियो ओखला बर्ड सेंचुरी है ये। अब ये है कहाँ पे ये तो हमें नहीं पता, बिल्कुल क्योंकि सिटी का नाम उन्होंने मेंशन बिल्कुल नहीं किया। मेंशन नहीं ये किया। आप बताएंगे हमें कि ये ओखला बर्ड सेंचुरी जो भी है नाम इसका जो है, बिल्कुल ये कहाँ पे है, किस सिटी स्टेट में है, बड़ी काइंडली हमें लाजमी कमेंट्स में बिल्कुल। बताइएगा। और वीडियो बहुत अच्छी थी, पीसफुल, एक बिल्कुल नेचर के करीब, अगर आपने नेचर को फील करना है ना, वो आपको ऐसी जगह मिलेंगी जहाँ पे आप आराम से जाके प्योरली जो नेचर से एक जो फ्रेश एयर जो आप लेते हो ना, ब्रीथ इन करते हो, उसका जो मजा है वो कहीं पे भी नहीं है। अब ये जगह आप देख सकते हैं, वहाँ पे जॉगिंग भी कर रहे हैं वो अपने, और ये एनिमल चलाता है एक अपनी बिल्कुल दुनिया में बिल्कुल। रह रहे बर्ड्स हैं। इधर उन्होंने एक, मुझे जो अच्छा लगा पीकॉक्स थे वहाँ पे। हाँ और पीकॉक हम देखते आ रहे हैं बचपन में जब वो पीकॉक अपने फेदर्स एक वो करते हैं तो एक बहुत ही पूरा एक सर्कल, बहुत ही प्यारा वो बनता है। वो भी अगर वीडियो में होता तो मजा ही आ जाता। 4 चांद लगाया था वीडियो को। हाँ बिल्कुल ऐसे ही है। और उसके बावजूद वो जो स्क्विरल खा रहा था बड़े मजे से आराम से काबू आता नहीं है वो ये काफी दूर से इसने बनाया होगा, क्यों यहाँ भी होते हैं ना, तो जैसे वो हल्के से आपका वो हल्की सी उन्हें एक आर्ट से मिल जाए, कोई भी मोमेंट मिल जाए, वो बिल्कुल एकदम से ऊपर चले जाते हैं। दरख्त पर उनका वैसे बड़ी जल्दी चढ़ते हैं वो अच्छा छुपते भी ऊपर जाके फुल टहनियों में है। ये नहीं कि पहले शाह पे बढ़ के देखा जी कौन है कौन नहीं, फुल जहाँ पे मेरे जैसा सुक्का बंदा तो जा सकता है, इसके जैसा मोटा बंदा नहीं जा सकता। सही बात है, लेकिन उनको टहनी तक आप ही नहीं जा सकते टूट के गिर जाएंगे वो भी। खैर शंकर भाई, थैंक यू, आपने एक बहुत ही प्यारी वीडियो सजेस्ट किया। एक पीसफुल वीडियो थी बिल्कुल। और नेचर के करीब। हाँ एक चीज़ बल्कि मैं कहना चाहता हूँ, जैसे हमें क्लाइमेट चेंज का भी एक हमें ना ये एक इफेक्ट हो रहा है। क्लाइमेट चेंज, हम डिफॉरेस्टेशन बहुत हो रही है, ट्रीज जो है वो बहुत बड़ी तादाद में काटे जा रहे हैं वुडन प्रोडक्ट्स के लिए, जो कि एक्सपोर्ट भी होती हैं और लग्जरियस लाइफ के लिए भी इस्तेमाल होती हैं। तो उन लोगों से क्यों वुडन प्रोडक्ट्स जो है वो स्पोर्ट्स में भी इस्तेमाल होती हैं, उससे आपका रेवेन्यू भी आता है, तो काटते हैं, लेकिन आप उसकी जगह आप प्लांट भी करें। देखिए वो जरूरी है काटना, बिल्कुल, लेकिन उसका एक सर्कल होना चाहिए, एक अल्टरनेट उसका होना चाहिए, एक सर्कल होना चाहिए कि जितनी कट रही हो उतनी कम से कम दोबारा से बन दोबारा। और ये टाइम तो लगता है, बैलेंस मेंटेन, बिल्कुल बैलेंस मेंटेन रहे, टाइम तो लगता है इसके अंदर, बल्कि एक कटते तो कम से कम आप 2 लगाएं, बिल्कुल, ताकि कल का कुछ ये जैसे वो फिर इसकी केयर भी करें ताकि जल्दी ग्रो हो, ताकि जो एनवायरनमेंट चेंज आ रहा है, जो क्लाइमेट चेंज आ रहा है, ताकि वो भी कवर हो सके। और जो डिफॉरेस्टेशन की वजह से ये एनिमल्स भी बहुत मुतासिर हो रहे हैं, बर्ड्स हो गए, बहुत ज़्यादा हो रहे हैं, इनके जो नेस्ट होते हैं उधर वो ख़त्म हो रहे हैं, और इनका एक शेल्टर होता है, शेल्टर इसके नीचे काफ़ी बैठते हैं जब धूप होती है, गर्मी काफ़ी होती है। जैसे हम भी किसी अब गाड़ी अगर हम पार्क करने जाएं तो किसी बार रोड पे पार्क करेंगे तो पता हीट है, कोई दरख्त होगा उसकी छाँव में पड़ेंगे, यार चलो गाड़ी ठंडी रहेगी। जिस तरह हमारे लिए ज़रूरी है उसी तरह इनके लिए भी ज़रूरी है ये चीज़ें। तो इस चीज़ का ख्याल रखा जाए, ये इसमें अच्छा किया इन्होंने कि उसका ख्याल रखा अच्छी तरह, और ये है गवर्नमेंट की जगह मेरे ख्याल से। हाँ लग ही रहा था ऐसे, क्योंकि वो जैसे वो पार्क वगैरह नहीं होता, नहीं पार्क के अलावा भी अगर बोर्ड पे अगर हम नोटिस करें ना, तो गवर्नमेंट हमारे यहाँ जो होते हैं ना, वो बोर्ड पे जंग भी लगा हुआ था ओल्ड टाइप को, बिल्कुल वो होता है गवर्नमेंट के, ये चलता है इस साइड पे ना हमारा सारा, कि दूर से पता लग जाता है, लेकिन कुछ चीज़ें होती हैं जो वाकई नहीं पता लगता वाकई गवर्नमेंट की है, ये नहीं है। तो बहरहाल अच्छी थी ये वीडियो, बहुत अच्छी वीडियो थी। ये एक मैसेज भी था इसके अंदर, इस के पीसफुल रहे। देखो वो आपस में बैठे हैं, वो स्पैरोज को हम देख रहे थे, वो हिप हॉप कर रही थी उधर, और वो उधर से आराम से अपना खा रहा है बैठ के, ठीक है। और वो जो है पीकॉक अपनी दुनिया में घूम रहे हैं आराम से, बिल्कुल किसी के मामले में इंटरफेरेंस नहीं है, हर बंदा फ्री है तो जो मर्जी करे। वो अच्छी वीडियो थी, पीसफुल वीडियो थी, शंकर हॉस्पिटल की तरफ से सजेस्ट की थी। आप हमें ट्विटर और इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं, और हमारा फेसबुक पेज लाजमी लाइक कीजिएगा व्यूज़ कॉर्नर के नाम से। वो आपको सारे हमारी वीडियोस के जो हैं लिंक्स वहाँ पे अवेलेबल हैं, आप डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएंगे आपको, बिल्कुल, और इस वीडियो का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अपने दोस्तों के साथ लाजमी शेयर कीजिएगा, अपना फीडबैक को लाजमी दीजिएगा कि हमारी वीडियोस आपको कैसी लगती है, एंड कीप सजेस्टिंग। हमारे अगले वीडियो तक के लिए हमें दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।